सृष्टि है घूर्णिबलय 24 घंटा मध्य लघुचापर संभावना। संपूर्ण जानापी भिडियो को शेष पर्यंत देखु। ता पूर्व चैनल नुआ कर भिडियो को गोटे लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करूँ जहाँफल आपण मैंने प्रत्येक दिन यहपरी भिडियो आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाइपर। पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर में सृष्टि है घूर्णिबलय समुद्र पथर ठारू वायुमंडल में 5.8 किलोमीटर उच्चता जाए यह व्यापी। पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर अंचल में आगामी 24 घंटा मध्य लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार संभावना रही। यार प्रभाव में आसंता कालिठू वर्षा आरंभ हो 9 तारिख मध्य उपकूल और दक्षिण ओडिशार 13 जिला को सतर्कता जारी कर 9 ରୁ 10 तारिख मध्य वर्षार परिमाण वृद्धि होगा सह विस्तृति बढ़। एथिपाई उपकूल ओडिशार 8 जिला समेत दक्षिण आभ्यंतरीण ओडिशार 12ଟି जिला को येलो अलर्ट जारी कर 3 दिन मध्य उपकूल और दक्षिण ओडिशा रे 70 ରୁ 110 मिलीमीटर पर्यंत वर्षा होब बोली आकलन कर।